हमारा पेट आवाज क्यों करता है? कभी नोटिस किया है कि जब हमें भूख लगी होती है तो हमारे पेट से आवाजें आती हैं। लोग ये सोचते हैं कि ये सब भूख की आवाजें होती हैं, लेकिन असली जो रीजन है इसका वो कुछ और है। दोस्तों, हमारा स्टमक और हमारा इंटेस्टाइन मसल से मिलकर बना हुआ होता है, जो कि फूड को मूव करने के लिए कंट्रैक्ट करते रहता है। जब अंदर खाना कम होता है तो गैस और फ्लूइड जो है वो ज्यादा मूव करता है और वही साउंड बन जाता है। इस साउंड को साइंस में बोरगमी कहते हैं और ये सिर्फ भूख में नहीं बल्कि कभी कभी डाइजेशन के टाइम पर भी होता है। ऐसे ही माइंड ब्लोइंग फैक्ट्स के लिए लाइक फॉलो जरूर करो।